बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ लेट्स डू नेचर। आज मैं अपने व्लॉग का आगाज़ सुबह के सुहाने मंज़र से कर रही हूँ। आज सुबह ही सुबह मौसम बहुत ही अच्छा सुहाना हो रहा है और सूरज निकलने का मंज़र बहुत ही खूबसूरत दिखाई दे रहा है। ऐसे में मैं ज़रा बाहर वॉक के लिए निकली हूँ तो मुझे ये बहुत ही अच्छा लगा और मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर कर दूँ। आज के इस व्लॉग में मैं बेसन की टिक्कियाँ बनाऊंगी, जिसे कि मैं दही में डालूंगी ताकि ये गर्मी की शिद्दत की वजह से कुछ खाने को दिल जो नहीं चाहता तो मैं उसको खा सकूं। तो इसके साथ ही साथ मैं आपके साथ बहुत ही अच्छी प्यारी प्यारी बातें करने वाली हूँ। अगर आप मेरी ये सारी बातें एंड तक गौर से सुनेंगे और कोशिश करेंगे कि हम इनके ऊपर अमल करें तो आपकी ज़िंदगी में बेहतरीन तब्दीली आ जाएगी। मुझे अच्छी बातें पढ़ना और दूसरों के साथ शेयर करना बहुत ही अच्छा लगता है, इस वजह से कि हो सकता है कि मेरी कोई अच्छी बात किसी दूसरे की ज़िंदगी बदल दे। बात यह है कि खैर की चाबी बने। कुछ लोग नेकी की चाबियाँ और बुराई के ताले होते हैं और कुछ लोग बुराई की चाबियाँ और नेकी के ताले होते हैं। यकीनन खुशनसीब है वो शख्स जिसके हाथ में अल्लाह ने नेकी की चाबियाँ दे दी और बदनसीब है वो शख्स के जिसके हाथ में अल्लाह ने बुराई की चाबियाँ दे दी। नेकी की चाबी बनने की हमेशा कोशिश करें, इसी में दुनिया और आखिरत की कामयाबी है। और ये कि पहली नाकामी से कभी ना घबराओ, क्योंकि ये तुम्हारी कामयाबी की पहली सीढ़ी है। तो आज मैं आपके साथ, जैसा कि मैंने आपको बताया कि मुझे अच्छी अच्छी बातें पढ़ना बहुत अच्छा लगता है, तो आज मैं आपके साथ एक नामवर दानिश्वर की वो गुफ्तगू शेयर करूंगी जो उसने नौजवानों से की और मैंने उसे किसी रिसाले में पढ़ा था। ये गुफ्तगू मुझे इतनी अच्छी लगी तो सोचा कि आपके साथ भी शेयर कर दूं, हो सकता है कि किसी की ज़िंदगी संवर जाए। वो कहते हैं कि दुनिया में अगर कोई कीमती चीज़ मुफ्त दस्तयाब है तो वो है आदत, जो आप किसी भी कामयाब शख्स को देकर अपना सकते हैं और इसके बाद फिर आप उसी की तरह से दिखाई देना शुरू हो जाते हैं। हम लोग इतने बदकिस्मत हैं कि प्लेट में खाना डालने से लेकर प्लेट साफ़ करने तक अपने दीन की किसी भी बात पर अमल नहीं करते। हमें पता है कि प्लेट को अच्छी तरह से साफ़ करना सुन्नत है और उससे रिज़्क ज़ाया भी नहीं होता, लेकिन हमारे नज़दीक ये बात बहुत ही छोटी और गैर अहम है और हम रिज़्क को ज़ाया करने में आर नहीं समझते। हालांकि ये गुनाह और नाशुक्री है। हम जानते हैं कि रात को जल्दी सोना और सुबह जल्दी उठना अच्छी आदत है, मगर हम ऐसा करते नहीं हैं। हालांकि जो शख्स अपना दिन सुबह 5 बजे शुरू करेगा तो वो उस शख्स से कहीं ज़्यादा काम निपटा लेगा जो शख्स 11-12 बजे सो कर उठेगा। आदतें कितनी अहम होती हैं, इसके लिए अगर हम दुनिया भर पर नज़र डालें तो हर कामयाब और नाकाम शख्स में एक बुनियादी फ़र्क आपको ज़रूर नज़र आएगा और वो फ़र्क होगा आदतों का। और ये बात साबित हो चुकी है कि आदतें ही इंसान को अच्छा और नफीस इंसान बनाती हैं। आदतों के मजमूए को अखलाक कहा जाता है। कामयाब होने के लिए सबसे पहले उन आदतों की लिस्ट बना लें जो आप में नहीं हैं या जो कामयाब इंसानों में दिखाई देती हैं। मसलन कामयाब लोग हमेशा साफ़ सुथरे कपड़े पहनते हैं, ये बर वक्त मीटिंग्स या काम के लिए पहुंचते हैं, वक्त ज़ाया नहीं करते, झूठे बहाने नहीं करते, कहीं गलती हो जाए तो उसे तस्लीम करते हैं, ये बहुत कम शिकायत करते हैं, इल्ज़ाम लगाने से परहेज़ करते हैं और ये अपनी गलती की ज़िम्मेदारी खुले दिल से कबूल करते हैं। ये हमेशा किसी काम में मसरूफ़ रहते हैं, फारिग हों तो कोई ना कोई किताब ही पढ़ना शुरू कर देते हैं। ये बातों से ज़्यादा अमल करना पसंद करते हैं। ये जज्बात में आकर फ़ैसले नहीं करते, ये जो भी फ़ैसले बनाते हैं उन्हें हकीकत में बदलने के लिए मुनज़्ज़म अंदाज़ इख्तियार करते हैं। ये तवील और मुश्किल रास्ता इख्तियार करते हैं लेकिन शॉर्टकट के पीछे नहीं जाते। ये दूसरों की राय का एहतराम करते हैं, ये अपने हाथ से काम करना पसंद करते हैं, ये किसी काम को छोटा नहीं समझते और ये कभी नाकामी से मायूस नहीं होते, बल्कि नाकामियाँ उनमें नया हौसला पैदा कर देती हैं। ये एक काम करते हैं और अगले पर नज़र रखते हैं। अगर हम इन बातों में से 25% भी अपना लें तो हमारी ज़िंदगी में तब्दीली का सफ़र शुरू हो जाएगा। हमारा मसला ये है कि हम सीधा चौथे या 5वें गियर में चले जाते हैं, मगर ज़िंदगी सब्र और इस्तकामत का तकाज़ा करती है। ये भी कहा जाता है कि 40 दिन तक कोई आदत मुसलसल अपनाने से वो पक्की हो जाती है। याद रखें कि हमारी आदतें और हरकतें ही
दुनिया में हमें बदनाम भी करती हैं और हमारा कद भी ऊंचा करती हैं। लिहाजा अपनी आदतों को बेहतर बनाकर हम दुनिया भर में अपना और अपने मुल्क का इमेज बेहतर कर सकते हैं। कम से कम ज़िंदगी अच्छी तो गुजार सकते हैं ना। तो ये बातें मुझे इतनी अच्छी लगीं कि मेरा दिल चाहा कि मैं आपके साथ भी शेयर करूं। हो सकता है कि किसी का भला हो जाए, किसी को मोटिवेशन मिल जाए। तो इन बातों पे ज़रूर गौर कीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट इंशाल्लाह।